अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो जैसा कि आप जानते हैं, इट्स मी अहमद बाजा व्लॉगर। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो आज जैसे कि आपको पता है कि कश्मीर डे है, तो मैंने एक डॉग रखा हुआ है। तो मैं सबसे पहले तो सुना है खाना खिलाऊँगा जाके, और फिर मैंने जाना बाल कटवाने हैं। तो चलिए चलते हैं जी। तो अब मैं निकल रहा हूँ अपने घर से, जा रहा हूँ नीचे। पहले जाकर मैं डॉग को खाना खिलाऊँगा और उसके बाद फिर देखेंगे कि क्या करना है। ये मेरी साइकिल है जिसका टायर फट गया है, जिसकी वजह से मैंने फिर सही नहीं करवाई। अभी मैं चाहूँगा ये है जी, ये सामने केज में आपको शायद नज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा, नहीं आ रहा। मैं अभी सर्दी की वजह से मैंने इसे जो है चारों साइडों से कपड़े वगैरह लगाए हुए हैं, क्योंकि काफ़ी सर्दी होती है और सर्दी की वजह से बीमार ना हो जाए, इसलिए मैंने इसे हर साइड से मतलब कवर किया हुआ है। और मैं आ गया हूँ घर से बाहर। तो अब वो अरे ये है जी मेरा डॉग। हेलो बडी। अब मैं अपने डॉग को खाना खिलाने लगा हूँ, और अभी मैं इससे वो रस्सी लेके आया हूँ इसकी, मैं अभी निकालता हूँ इसे पिंजरे से बाहर। और जी अब मैंने अपने डॉग को निकाल लिया बाहर, और अब मैं इसे खिलाऊंगा खाना। वो मैंने शॉपर में इसका गोश्त वगैरह रखा हुआ है। काफ़ी दिनों से इसके अपने पास नहीं आया। मैं गया हुआ था विलेज में, और मैं भाई को कह गया हुआ था हमसे है ये इधर मेरा, और वही इसे डालता रह गया। और काफ़ी दिनों से कोई चीज़ भी नहीं खा रहा, और काफ़ी दिनों बाद आज मिला। और स्टॉप, यस। और मज़े की बात इसकी यह है कि ये मेरी सारी बातें मानता है। अभी काफ़ी दिनों बाद मिला तो इसलिए इस तरह की हरकतें कर रहा है। देखिए, यस, स्टॉप, स्टॉप, सिट, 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 यस। ये देखें मेरी मतलब कि इसे मैंने सिखाया हुआ है काफ़ी सारी चीज़ें, और तकरीबन मेरी बातें मानता है ये जो मैंने इसे सिखाई हुई हैं। पहले इसे जब सिखा रहा था मैं, तो मुझे काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, तब काफ़ी मेहनत करनी पड़ी थी, लेकिन अब ये आराम से मेरी सारी बातें मानता है। सिट, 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 यस, गुड बाय। चलो आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। आपने जी लाजमी बताना है कि आपको मेरा डॉग कैसा लगा है। तो अब मैं इसे खाना खिला लूँ। काफ़ी दिनों से ये नहीं खा रहा, पता नहीं इसे क्या हो गया। ये चर्बी वगैरह होती है और गोश्त भी होता है। ये इसलिए खिलाता हूँ कि क्योंकि आजकल सर्दियाँ चल रही हैं, और चर्बी से जो है ना सही रह जाता है काम। और जी अब ये खा रहा है गोश्त, और बाद में इसे मैंने अंदर बांध देना है पिंजरे में, और फिर मैंने जाना है बाल कटवाने। स्टॉप, सिट, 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 यस, यस, ईट। अब मैं इसे करने लगा हूँ बंद, इसके केज में बंद करने लगा हूँ। चलो जी, चलो भी शाबाश। उधर नहीं जाना, उधर नहीं जाना, इधर वापस चलो।
अब मैं रस्सी निकाल के करने लगा हूँ इसे बंद। तो फिर मैंने फिर बाहर आ गया, चलो बाहर चलो। तो मैं अब जाऊँगा बाल कटवाने। और जी एक मैंने ये वाला डॉग रखा हुआ है, काफ़ी दिनों से ये पकड़ा ही नहीं जा रहा मेरे से। ये केज से बाहर आ गया था और अब इसे पकड़ के डालना है हमने पिंजरे में। डॉगी है। और जी अब मैं पहुंच गया हूँ इमाम की दुकान पे, बाल कटवाने के लिए आया हूँ। अस्सलाम वालेकुम सही, क्या No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to glass. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big. अब मैंने कटिंग वगैरह करवा ली और मैं जा रहा हूँ अब घर अपने। तो बाकी अभी मैंने कुछ काम वगैरह करने हैं, तो मैं जाके बाकी दिखाता हूँ क्या क्या करना है सारे दिन की रूटीन। और मैंने ये कोट अपना उठाया हुआ है कि ऑयल वगैरह ना लग जाए इसके कोट को। तो आगे चल के दिखाता हूँ क्या क्या होता है। ये है जी एलोवेरा। अब इधर से एक बफ उतारना है। ये छुरी तेज नहीं है, दूसरी लेके आता हूँ। ये चीज इससे आसानी से जो है वो बफ जो है उतर जाएगा। ये चीज, और अब मैं इसे धो के इसमें से मतलब जो होता है इसकी जेल होती है एलोवेरा जेल, उससे मैं लगाऊंगा अपने सर पे। और सुना ही है मैंने कि बेनिफिट होते हैं। आज मैं पहली मरतबा इसे ट्राई कर रहा हूँ और देखता हूँ कि क्या फ़ायदे होते हैं इसके। और जी अब मैं इसमें से एलोवेरा जेल निकाल के और उसे अपने हेयर्स पे अप्लाई करूँगा। फिर देखता हूँ कि क्या रिज़ल्ट आता है इसका।
अब मैंने एलोवेरा जेल निकाल ली है और अब मैं इसे अप्लाई करूँगा अपने हेयर्स पे और देखते हैं क्या रिज़ल्ट आता है, क्योंकि मैं भी इसे फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रहा हूँ। तो देखते हैं इसका क्या रिज़ल्ट। और अब जी मैं ये एलोवेरा जेल जो मैंने निकाली है वहाँ से, उसे मैं अपने सर पर अपने हाथों की मदद से हल्का हल्का मसाज करूँगा। ये इस तरह हल्के हल्के हाथों से मसाज करना। और एक चीज़ का ख्याल रखना है कि ये जो जेल कपड़े ना डिग जाए, हमें कपड़े खराब हो जाएंगे। ओके, और जी आज मैं बना रहा हूँ पकौड़े। ये देखो, इधर दिखाएं। और अब मैं बना रहा हूँ जी पकौड़े। मेरा काफ़ी दिल कर रहा था पकौड़े खाने का, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आज खुद ही बना लेता हूँ। तो आपने बताना कि पकौड़े कैसे बने हैं, देखने में कैसे लगे आप। और अब जी पकौड़े जो है मुकम्मल तौर पर बन गए हैं और अब मैं इसे प्लेट में निकाल के डाल रहा हूँ। जी पकौड़े बन गए हैं, खा के चेक करते हैं कैसे बने हैं। वेरी टेस्टी, बहुत ही मज़ा आया। और अब मेरा नीचे दोस्त आ गया, मेरा काफ़ी दिनों बाद मिला मुझे, मैं उसके पास जा रहा हूँ। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि जो मैं एलोवेरा अपने हेयर्स पे लगा रहा हूँ उसका रिज़ल्ट मैं आपको लाजमी दिखाऊंगा बाद में, लेकिन काफ़ी मसरूफियत होने की वजह से मुझे टाइम नहीं मिला, इनको वॉश करने का, शावर करने का टाइम नहीं मिला, जिसकी वजह से मैं इनका क्या रिज़ल्ट दिखाऊँगा अब, क्योंकि अभी तो एलोवेरा वैसे की वैसे लगी हुई है। तो आज का व्लॉग इधर ही ख़त्म करते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।